हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी A15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जब भी कॉल पे बात करते हैं तो कॉल पे बात करते समय आपके है ना फ़ोन से आवाज़ नहीं जाती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसकी सॉल्यूशन के लिए करना ये है कि सबसे पहले आपको ना अपने मोबाइल फ़ोन का ये जो फाइल का जो ये ऐप होता है ना, गूगल फाइल का ये ऐप ओपन करना है। ठीक है, इस पेज में आपको ना नीचे की साइड ये 3 ऑप्शन मिलते हैं। ठीक है, सबसे नीचे 3 ऑप्शन होते हैं, 3 में से बीच वाला ये ऑप्शन टैप करना है ब्राउज़ का। इसमें आपको है ना ये ऐप्स का ये पेज पेज मिलेगा। ऐप्स के इस पेज में आपको टैप करना है, तो आपका है ना अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब सिस्टम ऐप के इस पेज में ना नीचे की साइड आपको एक ऑप्शन मिलता है ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम का। इसके ठीक सामने 3 डॉट का ऑप्शन टैप करना है, तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है, तो आपका ये एंड्रॉइड सिस्टम का ऐप इन्फो का पेज आता है। इसमें आपको नीचे ना स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। ठीक है, तो आपका एक कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपको जो ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपका एक ये पेज आता है, इसमें रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपको जो है इस वाले पेज में डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो माइक्रोफोन होता है ना नीचे की साइड में, उसे आपको ना हल्का तो साफ कर लेना है। ठीक है, होता क्या है, माइक्रोफोन में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण फोन से है ना साउंड की आवाज नहीं जाती है। ठीक है, तो आपको माइक्रोफोन को हल्का तो साफ करना है, ध्यान रखना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को ना रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड में फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे दोबारा टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन से जो कॉल पे जो बात करते समय आवाज नहीं जाती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये सारे प्रोसेस आपको तो ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है फोन को रीसेट करने से पहले। ठीक है ना, तो दोस्तों ये मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।